अगर मैं तुमसे कहूँ कि एक आदमी जो गोली लगने के बावजूद 84 साल तक नहीं मरा, लेकिन कैसे, तो देखो। ये बात है रशिया के एक 7 साल के लड़के की, जो एक दिन अपने गार्डन में खेल रहा था। तभी उसके पड़ोसी ने उस पर गन से फायरिंग कर दी। गोली उसकी हड्डियां तोड़ती हुई सीधे लंग्स के पास जाकर फंस गई। डॉक्टर्स ने ऑपरेशन शुरू किया, लेकिन गोली बहुत अंदर थी। जान का खतरा था, इसलिए उसे ऐसे ही छोड़ दिया गया और टाँके लगा दिए। साल बीतते गए, बच्चा जवान हुआ, फिर बूढ़ा भी हो गया और गोली उसके शरीर में ही दबी रही। लेकिन एक दिन उसका कार एक्सीडेंट हो गया और उसे काफी गहरी चोट आई। उसे फौरन हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया, लेकिन हॉस्पिटल पहुंचते ही उसे तेज खांसी आई और उसके मुंह से गोली बाहर आ गई। मतलब साफ है, जब तक ऊपर वाला ना चाहे तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता।